आइए दोस्तों, ये जो गाना आपने सुना है वही आंख नम, और ये हमारी बहन ने जो गाना गाया है, अगर जो आपको अच्छा लगे तो इसे शेयर और लाइक करना, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो लाने की कोशिश करता रहूँ जब तक ज़िंदगी है। और कमेंट में ज़रूर बताना ये गाना अच्छा लगा है या ख़राब लगा है। जैसा कैसा आप बताएंगे हम सुधारने की कोशिश करेंगे। अगर जो आप हमारे चैनल से नए जुड़े हुए हों तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और बेल का यानी कि जो बेल के गले में घंटा होता है ना, उसे दबाना मत भूलना। और आइए, इतनी ही बात मुझे आपसे बच्चों को कहनी थी। धन्यवाद।